हेलो नमस्ते वेलकम बैक टू आवर चैनल गुनगुन। सो गाइस आज हम लोगों ने अपने खाने में लिया है चाउमीन। सो आप लोग देख सकते हैं हम लोगों ने कितना सारा चाउमीन और यहाँ पे हम लोगों ने सॉस भी लिया है, टमाटो सॉस और चिली सॉस। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कितना सारा हम लोगों ने चाउमीन ले लिया है और गाइस ये हम लोगों ने घर पे ही बनाया है। ओके गाइस, तो गाइस वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं सॉस काट लेती हूँ। हमको सॉस नहीं गिर जाएगा, मत करिए। देखो कुछ ज़्यादा ही इसमें। गाइस मुझको विदाउट सॉस ही ठीक लगता है। कुछ गलती से गिर गया। ऐसे और फिर ऐसे खाओ। बस बहुत तीखा है। चिली सोडा ने ये लो, मत करिए अब। ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है चाउमीन। बोतल पे इतना सारा स्क्रैच के साथ अगर मैं पेट बिल्कुल ज़्यादा भर चुका, मैं नहीं खा सकती हूँ। जब मैं रात में खाने वाली हूँ, मेरा पेट बिल्कुल भर चुका है। वीडियो को बैन करते हैं और करेक्ट नहीं मिलेंगे। ठीक है, आज के लिए बाय और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू।